हेलो गाइस, वेलकम इन पोलो राउरकेला यूट्यूब। तो बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और ये देखिए गाइस, आज सुबह सुबह मेरी मम्मी देखी, आज एक बच्चा चिक्स का डेथ हो गया गाइस। लगता है बहुत गर्मी हो रही है, तो गर्मी के वजह से हो गया गाइस। और अभी मेरी मम्मी सारा मुर्गा मुर्गी को ओपन कर दी है। ये देखिए, सबको खाना भी दे दिए, सब कोई खाना खा रहा है गाइस। चावल है, धान है, साग है। ये लोग एक दूसरे से लड़ाई कर रहा है खाना खाते खाते। और इधर देखिए, इसका दो चिक्स जो था, दोनों चिक्स का डेथ हो गया गाइस। क्या बोलेंगे, बहुत गर्मी हो रही है, उसके वजह से ही लगता है।